मध्य प्रदेश और राजस्थान में कोल्ड कफ सिरप ने बच्चों की मौत का मामला अब सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया है। छिंदवाड़ा जिले में 16 और राजस्थान के भरतपुर व सीकर में 2 बच्चों की जान जा चुकी है। जांच में कफ सिरप में डाइएथिलीन ग्लाइकोल नामक जहरीला रसायन पाया गया है, जो किडनी फेलियर का कारण बन रहा है। वकील विशाल तिवारी ने सुप्रीम कोर्ट में जनहित याचिका दायर की है, जिसमें कफ सिरप का स्टॉक जब्त करने की मांग की गई है।